हमारे देश में हेल्थ एजुकेशन का बेहद अभाव है। लोग बीमारियों के बारे में जानना नहीं चाहते हैं या फिर जानना चाहते हैं तो सही जानकारी उन्हें मिल नहीं पाती है और इसीलिए लोग बार बार बीमार हो जाते हैं और सही समय पर इलाज नहीं लेने से बीमारी बढ़ भी जाती है। जय श्री कृष्णा दोस्तों, मैं हूं नरेंद्र अग्रवाल और आप देख रहे हैं नरेंद्र अग्रवाल यूट्यूब चैनल। तो दोस्तों, हमारे यहाँ अब मौसम ने करवट ले ली है और मौसम अब हल्की सर्दी का रूप ले चुका है। हल्की सर्दी होने के साथ ही लोगों को जुकाम और खांसी जैसी समस्याएं भी होने लगी है। ये काफ़ी आम बात है कि खांसी हो गई है, जुकाम हो गया है, लेकिन कई बार ये खांसी लंबी खिंच जाती है। खांसी लगातार होती रहती है और लंबे समय तक रहती है। तो यदि आपको लगातार खांसी हो रही है, लंबे समय तक खांसी हो रही है, तो ये काली खांसी भी हो सकती है। जी हाँ दोस्तों, काली खांसी जिसे कुत्ता खांसी या फिर कुकर खांसी भी कहा जाता है। इंग्लिश में काली खांसी को पर्टुसिस और वुफिंग कफ के नाम से भी जाना जाता है। तो यदि खांसते समय सांस लेने में दिक्कत आ रही है, खांसते समय सांस लेने में तकलीफ हो रही है, खांसी के साथ साथ अजीब सी आवाज़ आ रही है, तो फिर इन लक्षणों को अनदेखा मत कीजिए। ये काली खांसी के लक्षण हो सकते हैं। काली खांसी खांसी का एक गंभीर रूप है जिसके कई गंभीर दुष्परिणाम भी हो सकते हैं। तो आज इस वीडियो में हम आपके साथ काली खांसी क्या है, इसके क्या लक्षण हैं और इसके लिए आप क्या घरेलू उपचार कर सकते हैं, पूरी जानकारी आज इस वीडियो में आपको मिलने वाली है। दोस्तों, हमारे देश में हेल्थ एजुकेशन का बेहद अभाव है, जिसके कारण हम लक्षणों की अनदेखी कर देते हैं और बाद में छोटी सी बीमारी बड़े रूप में भयानक बीमारी का रूप धारण कर लेती है। तो ये वीडियो आपके लिए काफ़ी उपयोगी है, काफ़ी ज़रूरी है। तो इस वीडियो को पूरा देखिएगा, कहीं ना कहीं ये वीडियो आपके लिए काफ़ी उपयोगी साबित होगा। तो आइए शुरू करते हैं। तो सबसे पहले यह जानते हैं कि काली खांसी आखिर है क्या। तो दोस्तों, काली खांसी एक बैक्टीरियल इन्फेक्शन है, एक जीवाणु संक्रमण है और इस संक्रमण की खास बात यह है कि इसकी शुरुआत साधारण खांसी, साधारण जुकाम के साथ ही होती है, लेकिन बाद में यह खांसी अनियंत्रित हो जाती है, नियंत्रित नहीं हो पाती है। जब ये खांसी आती है तो लगातार आती है और खांसी के साथ साथ रोगी को सांस लेने में भी तकलीफ होने लगती है। काली खांसी के 3 चरण होते हैं, 3 स्टेज होते हैं। पहले चरण में इस खांसी को कैटरल कहा जाता है। इस स्टेज में रोगी को लगातार खांसी आती है, छींकें आती है और नाक बहने लगती है। कभी कभी हल्का बुखार खांसी के साथ में रहता है। तो ये आपको बिल्कुल साधारण खांसी जैसी ही दिखाई देती है, लेकिन बाद में खांसी ज़्यादा होने लगती है और यह स्थिति 1 सप्ताह से 2 सप्ताह तक के लिए बनी रह सकती है। काली खांसी की दूसरी स्टेज में व्यक्ति 1 से 2 महीनों तक खांसी से पीड़ित रहता है। इसे पैरोक्सिमल नाम से जाना जाता है। इस स्टेज में खांसी तेज होती है, अधिक होती है, बार बार होती है। खांसी के साथ में तेज आवाज़ें आने लगती है। कभी कभी रोगी को खांसते समय उल्टी भी हो सकती है और दूसरी स्टेज के रोगी को थकावट महसूस होती है। काली खांसी की तीसरी स्टेज में ये खांसी 7 दिन से 20 दिन तक रह सकती है और इस स्टेज को कॉन्वलेसेंट कहा जाता है, यानी कि आप इसे रिकवरी का चरण भी कह सकते हैं। इस खांसी के दौरान, इस चरण के दौरान उपचार की मदद से रोगी को धीरे धीरे राहत मिल जाती है। तो कैसे पता चले कि किसी को काली खांसी हो चुकी है? तो काली खांसी होने पर आपको कुछ लक्षण दिखाई देंगे, कुछ लक्षण प्रकट हो सकते हैं जिन्हें पहचान कर आप समझ सकते हैं कि काली खांसी है। देखिए, काली खांसी बोर्डेटेला पर्टुसिस नाम के बैक्टीरिया के कारण होती है। जब ये बैक्टीरिया आपके शरीर में प्रवेश कर जाता है तो ये श्वसन तंत्र पर अपना हमला करता है, तो सांस लेने में दिक्कत आने लगती है, सांस से संबंधित बीमारी होने लगती है। और जब ये बैक्टीरिया आपके शरीर में प्रवेश करता है तो ये शरीर में जहर छोड़ने लगता है, जिसके कारण सीलिया और नाक की नली में सूजन पैदा होने लगती है और ऐसी स्थिति में आपको सांस लेने में दिक्कत होने लगती है। काली खांसी होने पर कुछ लक्षण प्रकट होते हैं, जिनमें से नाक बहना एक सबसे ज़्यादा दिखाई देने वाला लक्षण होता है। नाक बहने लगती है, रोगी की आंखें लाल हो जाती है, आंखों में दर्द होता है और आंखों में से कभी कभी पानी भी आने लगता है। तो नाक बहती है, आंखें लाल हो जाती है, आंखों में दर्द होता है, आंखों में से पानी आने लगता है। रोगी को हल्का बुखार भी आ सकता है और सबसे बड़ा लक्षण, खांसते समय अजीब सी आवाज़ आने लगती है। काली खांसी 3 से 7 दिन तक सामान्य सर्दी जैसी ही दिखाई देती है और उसके बाद में ये सूखी खांसी हो सकती है। खांसी के दौरान
या फिर बाद में आपको उल्टी भी हो सकती है। रोगी को थोड़ा सा काम करने पर या फिर काम नहीं करने पर भी थकावट का एहसास होने लगता है और कभी कभी काली खांसी निमोनिया में भी बदल सकती है। ऐसी स्थिति में नाक, आँख या मस्तिष्क में से रक्त स्त्राव भी हो सकता है। यदि काली खांसी छोटे बच्चों को हुई है, शिशु को हुई है, किड को हुई है, तो ध्यान रखिए कि कुछ शिशुओं में काली खांसी के दौरान ये शिशु बिल्कुल भी नहीं खांसते हैं, लेकिन शिशुओं को सांस लेने में तकलीफ होने लगती है और साथ ही साथ उनका रंग भी काला या नीला पड़ने लगता है। तो ये थे काली खांसी के कुछ लक्षण जिन्हें समझ सकते हैं आप आसानी से। अब क्या करें कि यदि आपको काली खांसी के लक्षण दिखाई दे, तो देखिए दोस्तों, यदि काली खांसी बच्चे को हुई है तो आपको कुछ नहीं करना है, तुरंत डॉक्टर की सलाह लेनी है, डॉक्टर को दिखाकर उसका इलाज कराना है। यदि आप बड़े हैं और लक्षण आप ठीक से समझ चुके हैं, शुरुआत में ही आपको लक्षण प्रकट होते ही आप जान चुके हैं कि कुछ न कुछ गड़बड़ है, काली खांसी हो सकती है, तो ऐसी स्थिति में आपको घरेलू उपाय भी आप अपना सकते हैं। प्रकृति ने हमें ऐसी कई चीज़ें दी है जो हमारे घर में ही उपलब्ध होती है, आसानी से उपलब्ध होती है और जिनसे आप कई प्रकार की बीमारियों से लड़ सकते हैं। तो काली खांसी से भी आप घरेलू उपायों से लड़ सकते हैं और खांसी को पूरी तरह से ठीक भी कर सकते हैं। तो चलिए जानते हैं उन घरेलू उपायों के बारे में जिनसे आप काली खांसी से राहत प्राप्त कर सकते हैं। सबसे पहले उपाय में है लहसुन। जी हाँ दोस्तों, लहसुन कई बीमारियों में प्रयोग लिया जाता है। काली खांसी में भी लहसुन का प्रयोग बहुताई से किया जा रहा है, काफ़ी समय से किया जा रहा है, प्राचीन समय से किया जा रहा है। तो इसके लिए आपको लहसुन की 3-4 कलियाँ चाहिए। अगर आप शहद लें तो और अच्छी बात है, तो साथ में शहद ले सकते हैं, ऑप्शनल है, वैकल्पिक है, आप लें ना लें आपकी इच्छा। तो लहसुन की 3 से 4 कलियाँ लीजिए, इसे कुचल कर इसका रस निकाल लीजिए और इस लहसुन के रस का आप सेवन कीजिए। दिन में 2 से 3 बार आप इसका सेवन कर लीजिए। स्वाद बढ़ाने के लिए आप इसमें थोड़ा शहद भी मिला सकते हैं। लहसुन में एलिसिन कंपाउंड पाया जाता है जिसमें एंटीबैक्टीरियल गुण होते हैं और लहसुन के इसी गुण के कारण काली खांसी के बैक्टीरिया तेजी से मरने लगते हैं और आपकी काली खांसी कुछ ही दिनों में ठीक होने लगती है। अगले उपाय में अदरक। अदरक भी आसानी से घर में मिल जाता है, तो इसके लिए अदरक के 2-3 टुकड़े आपको छोटे छोटे टुकड़े लेने हैं, इसका पेस्ट बना लेना है, रस निकाल लेना है और शहद में मिलाकर आप इसका सेवन कर सकते हैं। लगभग आधा चम्मच आपको इसका सेवन करना चाहिए। अदरक में भी एंटीबैक्टीरियल गुण भरपूर होते हैं और इसी कारण से ये काली खांसी के बैक्टीरिया से लड़ने लगता है। ये बड़ा ही आसान और रामबाण उपाय माना जाता है काली खांसी के लिए। अगले उपाय में है हल्दी। 1 चम्मच हल्दी पाउडर 1 गिलास गर्म दूध में मिलाकर आप पी लीजिए। हल्दी में भी एंटीबैक्टीरियल गुण होते हैं। हल्दी का इस्तेमाल सर्दी, जुकाम, खांसी और सांस से संबंधित समस्याओं के लिए बहुताई से किया जाता है, तो ये भी आपके लिए काफ़ी उपयोगी साबित होती है। 1 चम्मच हल्दी पाउडर 1 गिलास गर्म दूध में डालकर आप दिन में 2 बार उपयोग ले सकते हैं। अगले उपाय में है तुलसी। तुलसी एक अद्भुत औषधीय गुण वाला पौधा होता है जो कि लगभग हर हिंदू परिवार में, हर हिंदू घर में पाया जाता है। तो इसके लिए आपको तुलसी के कुछ पत्ते चाहिए, काली मिर्च के कुछ दाने लीजिए, शहद की कुछ बूंदें लीजिए, लगभग आधा चम्मच शहद आप ले लीजिए। तुलसी और काली मिर्च को बराबर मात्रा में मिलाकर इसे साथ में पीस लीजिए, इसका पेस्ट बनाकर इसमें थोड़ा सा शहद मिला लीजिए और फिर इसकी छोटी छोटी गोलियां बना लीजिए। दिन में 4-5 बार इस गोली का सेवन कीजिए। यह भी काली खांसी को दूर करने में तेजी से फायदा पहुंचाती है। इसके अलावा आप अजवाइन का प्रयोग कर सकते हैं। तो 50 ग्राम अजवाइन लीजिए, 1 गिलास पानी लीजिए और अजवाइन का तेल भी आप ले सकते हैं। अगर आप अजवाइन का तेल लें तो फिर 50 ग्राम की जगह 25 ग्राम अजवाइन का प्रयोग कीजिए। पानी में अजवाइन डालिए, इसके बाद इसे अच्छे से उबाल लीजिए और अजवाइन से निकाले गए पानी को आप पी लीजिए। या फिर आप अजवाइन के तेल की कुछ बूंदों को मिश्रण में अपनी छाती पर, पीठ पर रगड़िए। गर्म पानी में अजवाइन के 2-3 तेल की ड्रॉप डालकर आप इसकी भाप भी ले सकते हैं और पी भी सकते हैं। अजवाइन में एंटीबैक्टीरियल और एंटीवायरल के अलावा एंटी फंगस गुण भी होते हैं। बैक्टीरिया से लड़ने की इसमें अद्भुत क्षमता होती है, तो ये आपकी काली खांसी के बैक्टीरिया से लड़ने में आपकी मदद करती है। अगले उपाय में है बादाम। बादाम 6-7 बादाम आप ले सकते हैं। तो बादाम को रात भर भिगो लीजिए और सुबह इसका सेवन कीजिए। बादाम के छिलकों में पॉलीफेनोल्स नाम के जीवाणुरोधी गुण पाए जाते हैं। ये काली खांसी के कारण ग्राम नेगेटिव बैक्टीरिया से लड़ने में सहायता करते हैं। तो आप बादाम का प्रयोग नियमित रूप से कर सकते हैं। इसके अलावा नींबू का प्रयोग कीजिए। आधा नींबू लीजिए, इसमें 1 गिलास पानी मिलाइए,
आधे नींबू के रस में थोड़ा सा शहद मिलाकर आप इसका सेवन कीजिए। इसके अलावा आप प्याज का प्रयोग कर सकते हैं। प्याज भी घर में आसानी से मिल जाता है, तो इसके लिए आप एक प्याज ले लीजिए, मध्यम आकार का प्याज ले लीजिए और 2 चम्मच शहद की ले लीजिए। प्याज को भून लीजिए, भून कर आप शहद के साथ में खा सकते हैं, या फिर आप प्याज का रस निकाल कर शहद में मिलाकर भी ले सकते हैं। प्याज में एंटीबैक्टीरियल गुण होते हैं और इसलिए इसका इस्तेमाल काली खांसी को कम करने के लिए काफ़ी समय से किया जा रहा है। इसके अलावा आप एसेंशियल ऑयल का प्रयोग कर सकते हैं, जिसमें आप पुदीना, लेमन ग्रास जैसे एसेंशियल ऑयल का प्रयोग कर सकते हैं। एसेंशियल ऑयल की कुछ बूंदें गर्म पानी में डालिए, गर्म पानी से निकलती हुई भाप को लीजिए। इसके अलावा आप इन तेलों से पीठ और छाती पर हल्की हल्की मालिश भी कर सकते हैं। इससे आपको काली खांसी में तुरंत फ़ायदा मिलता है। इसके अलावा आपको विटामिन सी लेना होता है। यदि आपको काली खांसी है तो आप विटामिन सी का प्रयोग कीजिए। विटामिन सी से भरपूर आहार जैसे कि नींबू, संतरा, मौसम्बी, इस प्रकार के आहार को अपनी डाइट में शामिल कीजिए। इस प्रकार की चीज़ों को आप अपने खाने पीने में शामिल कीजिए। इसके अलावा ग्रीन टी का प्रयोग किया जा सकता है। 1 चम्मच ग्रीन टी लीजिए, 1 कप गर्म पानी लीजिए, स्वाद के अनुसार शहद मिलाकर आप इसका दिन में 2-3 बार प्रयोग कर सकते हैं। ग्रीन टी में एंटीवायरल, एंटीऑक्सीडेंट्स गुण होते हैं, जो कि सर्दी, फ्लू सहित कई संक्रामक रोगों में मददगार होता है। एक अध्ययन के अनुसार ग्रीन टी में मौजूद जीवाणुरोधी गुण खासकर काली खांसी में पैदा होने वाले बैक्टीरिया को मारने में काफ़ी मददगार साबित हुआ है। इसके अलावा आप नमक का पानी सेवन कर सकते हैं। 1 चम्मच गर्म पानी में 1 चम्मच नमक मिलाकर इसके गरारे कीजिए और 1 घूंट पानी आप पी भी सकते हैं। नमक में सोडियम क्लोराइड होता है, जिससे आप जब गर्म पानी से कुल्ला करते हैं तो गले की खराश और खांसी से आपको राहत मिलती है। बेहतरीन प्रयोग के लिए आप हल्का सा काला नमक मिलाकर भी इसका प्रयोग कर सकते हैं। इसके अलावा शहद का सेवन कीजिए। ऑर्गेनिक शहद 1 चम्मच सुबह, 1 चम्मच शाम को आप प्रयोग कीजिए, ये भी काफ़ी फ़ायदेमंद होता है। कोमोमाइल टी का प्रयोग कीजिए। कोमोमाइल टी तेज़ी से बैक्टीरिया से लड़ने में मदद करती है। केसर का प्रयोग कीजिए। केसर के 5-6 रेसे लीजिए, गर्म पानी में मिलाकर शहद मिलाकर आप इसका सेवन कर सकते हैं, तो इससे भी काली खांसी तेज़ी से ठीक होने लगती है। अगर आप काली खांसी के इन घरेलू उपायों से आपको फ़ायदा नहीं मिलता है तो आपको फिर एंटीबायोटिक्स दवाओं को खाना होता है, जिसके लिए आपको किसी अच्छे फिजिशियन को दिखाना है। किसी अच्छे फिजिशियन को दिखाकर आप एंटीबायोटिक दवाओं को शुरू कर सकते हैं। तो पहले आप घरेलू उपचार कर सकते हैं। घरेलू उपचार दवाओं के साथ भी किया जा सकता है, यानी कि यदि आपको तकलीफ़ ज़्यादा है तो आपको चाहिए कि आप किसी अच्छे डॉक्टर को दिखाएं, तुरंत दिखाएं और फिर दवा शुरू करें। दवाओं के साथ साथ आप होम रेमेडीज़ को, घरेलू उपाय को अपना सकते हैं, जिससे आपका इन्फेक्शन तेज़ी से नहीं फैले और सही समय पर आपका इलाज हो जाए। वैसे काली खांसी गंभीर होने का खतरा सबसे ज़्यादा शिशुओं में होता है, छोटे बच्चों में होता है, और ऐसी स्थिति में आपको तुरंत ही डॉक्टर को दिखाना चाहिए। किसी प्रकार की कोई रिस्क नहीं लेनी चाहिए। काली खांसी, कुकर खांसी को आप मैनेज कर सकते हैं होम रेमेडीज़ से, लेकिन छोटे बच्चों की स्थिति में आपको इस प्रकार की होम रेमेडीज़ उपयोग नहीं लेनी चाहिए। शिशुओं में काली खांसी होने पर निमोनिया, सांस लेने में दिक्कत, धीमी सांस लेना, मस्तिष्क से जुड़ी बीमारी भी हो सकती है। तो ऐसी स्थिति में आपको चाहिए कि आप डॉक्टर को तुरंत दिखाएं। अब आपको बताते हैं कि काली खांसी से आप कैसे बच सकते हैं। देखिए दोस्तों, काली खांसी एक बैक्टीरियल संक्रमण होता है, तेज़ी से फैलता है एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति में। तो यदि आपके परिवार में, आपके घर में कोई व्यक्ति काली खांसी से पीड़ित हो चुका है तो कोशिश कीजिए कि उससे थोड़ी दूरी बनाकर ही बात कीजिए, मास्क लगाकर रहिए और कोशिश कीजिए कि काली खांसी से संक्रमित व्यक्ति के साथ में कुछ दिनों तक आप दूरी बना कर रखें। हर तरीके से खाएं पिए नहीं उसके साथ, उसका झूठा ना खाएं, उसके झूठे गिलास में पानी ना पिएं, इस तरह से तो सभी लोग बच सकते हैं। अन्यथा काली खांसी एक व्यक्ति को होने पर परिवार के सभी व्यक्तियों को चपेट में ले सकती है। तो काली खांसी से बचने के लिए ये ज़रूरी है कि आप जागरूक हों। आपके आस पड़ोस के लोगों को भी ये वीडियो ज़रूर दिखाएं ताकि वो भी जागरूक हों। जागरूकता ही काली खांसी को तेज़ी से समाप्त कर सकती है, तेज़ी से बचा सकती है। यदि आपको काली खांसी के संबंध में और भी कुछ जानकारी चाहिए या कोई सवाल है आपका, तो आप नीचे हमें कमेंट कर सकते हैं। हम कोशिश करेंगे कि हम आपके सवालों को लें और उसके लिए हम अलग से वीडियो बनाकर आपको जवाब दें। तो बस इसी वीडियो को यहीं विराम देते हैं। तो दोस्तों, यह वीडियो, यह जानकारी आपको अच्छी लगी हो, यूज़फुल लगी हो तो कृपया लाइक के बटन पर ज़रूर क्लिक कीजिए। और यदि आपने हमारा ये चैनल सब्सक्राइब नहीं किया हुआ है तो कृपया चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि इस चैनल पर
क्योंकि इस चैनल पर हम लेकर आते हैं आपके लिए तरह तरह की धार्मिक जानकारियाँ, होम रेमेडीज, होम टिप्स और टेक्निकल नॉलेज। तो सब्सक्राइब करने पर आपको हमारे नए वीडियोस की अपलोड्स लगातार निरंतर मिलती रहेगी। तो अभी सब्सक्राइब के लाल बटन पर क्लिक करके चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए। तो एक नया वीडियो, एक नई जानकारी लेकर मैं आपका दोस्त नरेंद्र अग्रवाल फिर मिलूंगा। तब तक के लिए स्टे हेल्दी, स्टे हैप्पी। थैंक यू फॉर वॉचिंग माई वीडियो। थैंक्स। जय श्री राम, जय हनुमान।